हेलो हेलो एंड वेलकम टू रोहित एंड ऐश्वर्या व्लॉग्स, ऐश्वर्या एंड रोहित व्लॉग्स, रोहित एंड ऐश्वर्या व्लॉग्स। मैं लेडीज फर्स्ट कर रहा था। थैंक्स। सो आज हम बात करेंगे, एक फिल्म है जो हमने थिएटर में देखी रिसेंटली, परसों ही थिएटर में देखी, और आज वो ओटीटी पे रिलीज हो गई है, अमेज़न प्राइम पे, और फिल्म का नाम है आवेशम। एंड भाई साहब क्या फिल्म है, फहद फाजिल जी, फाफा। You are waiting for him to come on screen, and the minute he appears, it's like he does not only live up to your expectations, he surpasses everything that you had expected from him. Unke chehre pe wo jo noor hai, wo ronak hai, it kind of crosses over the screen and reaches your hearts. What a performer, what a performer. Matlab, main to sirf yahi bol raha hu ki agar Pushpa 2 mein फाफा का कैरेक्टर भी है, पुष्पा वन में ही वाज द मेन विलेन इन द फिल्म, इफ ही इज देयर इन पुष्पा टू, वो ऑलरेडी हिट है भाई साहब, वो रिलीज होने से पहले हिट है भाई साहब, परफॉर्मर इसे कहते हैं। सो द फिल्म इज अबाउट दीज यंगस्टर्स हु आर इन कॉलेज, एंड उनके साथ कुछ ऐसे इंस्टेंसेस होते हैं जिनकी वजह से दे वॉन्ट टू नाउ बी फ्रेंड सम गुंडास, क्योंकि उनके साथ रैगिंग होती है, एंड नाउ दे आर लुकिंग फॉर गुंडास जो उनका बदला ले, एंड देन एंटर्स Fafa into their lives and how everything changes. You expect कि ये शायद थोड़ी buffoonery में जाएगा, शायद थोड़ा spoofish हो जाएगा, but you have to watch to understand what I'm saying. It is nowhere even close to that. It makes you smile, it makes you cry, it makes you go like whoa. And after a long time, I'm seeing a film जिसमें एक love story तो है, but it is not between a man and a woman, it's between between kids from college and this gangster, and he is everything that you it's want like on the screen. Bro love, bromance, the bhai wala pyar. Yeah, so I think you love this film, you should watch it. Like we watched this film in a cinema in Mumbai, yeah, and In its last week of theatrical, the theater was 80% full, and there were only I think 10 to 15% Malayalis. The other audience members, they were non-Malayalam speaking audience. And the minute Fafa enters, he comes on screen. You should have heard people scream out his name. We went with couple of Mallu friends, they said ki you have to watch this, you have to watch this. They were watching it for the second time. Yeah. So now I know ki ye picture kyun dusri baar dekhi ja sakti hai. And you know also this film, uska action, jis tarike se shoot kiya gaya hai, jis tarike se actors ne usme jaan dali hai, it is definitely something to watch out for. The action sequences are beautifully choreographed. And I have not seen so many men together on screen. There are so many men in this film, and they are delightful men. Ek ke baad ek aapko surprise milta hai, and it is not one of those, gags ya fir gimmicky film. No, it is something. It is storytelling in a very endearing manner. बहुत ही प्यारे तरीके से इस story को बताया गया है, and also I think मुझे ऐसा लगा कि एक ऐसे message को भी deliver किया गया है इस film में. रोम आते हैं कि what ragging can actually do to kids, how it affects their mental well-being, how it affects their environment, how it affects their studies, so on and so forth. क्योंकि कई बार ऐसा होता है जहाँ पे आप एक नए कॉलेज में जाते हैं, अपनी फैमिली से दूर होते हैं, एक हॉस्टल में रह रहे हैं, बहुत लोगों को रैगिंग का सामना करना पड़ता है, एंड उस मैसेज को इतनी ब्यूटिफुली पोर्ट्रे किया, मतलब थोपा नहीं है बट वो बहुत ही अंडरलाइनिंग, इट्स देयर, दैट अंडरकरंट इज देयर. आई हर्ड, आई डोंट नो इफ यू नो दिस और नॉट, दे आर प्लानिंग अ प्रीक्वल एंड अ सीक्वल ऑफ दिस, एंड आई एम वेटिंग फॉर दैट. आई वांट टू सी फाफा मोर. या एंड ऑल्सो नाउ दिस फिल्म इज सेट इन बैंगलोर, ओके, एंड वी ऑल नो दैट फाफा इज अ मलयालम स्पीकिंग एक्टर. तो जैसे हम जैसे मैं दिल्ली में रही थी बॉम्बे आने से पहले, तो धीरे धीरे मेरी हिंदी थोड़ी मुंबईया हो गई है. सो सिमिलरली फाफा मेड श्योर कि उनकी मलयालम थोड़ी कन्नड़ा हो गई. नाउ आई डोंट नो इफ आई एम मेकिंग सेंस, बट द ट्वैंग ऑफ कन्नड़ा वाज देयर इन हिज मलयालम,
एंड बीच बीच में यू नो सिंस वी आर हिंदी स्पीकिंग ऑडियंस बीच बीच में कहीं ना कहीं हिंदी डायलॉग्स भी हैं एंड यू जस्ट चीयर एवरी टाइम फावा स्पीक्स इन हिंदी सो इट्स अ डिलाइटफुल वॉच डू वॉच इट एंड वन मोर थिंग ऑल्दो अ लॉट ऑफ फिल्म्स आर नाउ अवेलेबल ऑन ओटीटी बट डेफिनेटली सिनेमा नीड्स यू टू गो बैक इन लाइक लास्ट टाइम वी सेड दिस कि वी रिग्रेट नॉट वॉचिंग दिस फिल्म इन सिनेमास बट We saw this film in cinemas and it was a delight. Yeah, and you know, now we have made a pact ki hum hafte mein ek film dekhenge and we will put it up on this particular thing of ours called Not a Review and we will only feature films that have touched our hearts. Yes. And we are not criticizing, we are not giving reviews. Hum hote kaun hai review dene wale. Review to kisi ko bhi nahi dena chahiye. Exactly. To jitne bhi reviews hain, especially a film companion ka ek wo reviewer hai, जिसको कोई फिल्म पसंद नहीं आती है चलो दैट्स देयर नो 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 इट्स नॉट देयर जॉब फर्स्ट यू नीड टू अंडरस्टैंड रील बनाने से फिल्म मेकर नहीं होते सो वी आर जस्ट फिल्म अप्रिशिएटर्स यस एंड थैंक यू सो मच फॉर मेकिंग सच फिल्म्स एंड ब्रिंगिंग आउट सच ब्यूटीफुल स्टोरीज जिनको देख के लाइक आई एम टॉकिंग अबाउट इट एंड आई एम स्माइलिंग यू नो इट्स सच अ ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल फिल्म तो डेफिनेटली ओटीटी पे भी आप लोग फिल्म्स देखिए बट डोंट गो बैक टू सिनेमास कोविड इज ओवर गाइज यू कैन जस्ट गो बैक हैव अ टब ऑफ पॉपकॉर्न इन फ्रंट ऑफ यू एंड वॉच अ फिल्म यू डोंट नीड टू गो टू दीज फैंसी थिएटर्स गो टू अ सिंगल स्क्रीन थिएटर एंड एंजॉय द प्रोसेस ऑफ स्टोरी टेलिंग And also, you know, since हम दोनों इस इंडस्ट्री को बिलोंग करते हैं हम दोनों ने इस इंडस्ट्री में बहुत सालों काम किया है तो हमें पता है कि एक एक शॉट लेने में कितनी मेहनत जाती है सो बिफोर क्रिटिसाइजिंग एनी फिल्म अंडरस्टैंड द काइंड ऑफ वर्क एंड एफर्ट दैट गोज इनटू हाउ मेनी पीपल आर इन्वॉल्वड इन मेकिंग अ फिल्म आई थिंक वो समझना लोगों को बहुत जरूरी है बिकॉज़ इट्स वेरी इजी टू क्रिटिसाइज सो इसलिए एक लाइन में बोलना चाहूंगा किसी लाइन को छोटा दिखाने से पहले उसके सामने बड़ी लाइन खींचो एब्सोल्युटली एंड इसी लाइन के बाद और इसी लाइन से हम कहेंगे थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग आवर चैनल डू गो एंड वॉच आवेशम इफ यू हैवंट ऑलरेडी यू कैन वॉच इट ऑन ओटीटी नाउ एंड अगर थिएटर में लगी है तो प्लीज थिएटर में देखो yes. बहुत मजा आएगा वो सीटी मोमेंट्स वो डांस मोमेंट्स एंड इट्स सच अ क्यूट क्लीन फिल्म आप अपनी मम्मी पापा के साथ बैठ के आराम से ये फिल्म देख सकते हो आप अपने दोस्तों को ले जा सकते हो आप अपनी बीवी को ले जा सकते हो गर्लफ्रेंड को ले जा सकते हो सो ऑन एंड सो अपनी बीवी को बट या सो प्लीज गो एंड वॉच आवेशम फाफा मेक मोर मूवीज नो यस